टॉप 3 ऐसे ढांसू एटीट्यूड वाले गाने जिन्हें इंडिया के लड़के अक्सर रिंगटोन पर लगाते हैं, क्योंकि ये सॉन्ग रिंगटोन पर लग जाए तो पूरी गैंगस्टर वाली फील आ जाती है। उससे पहले अगर मम्मी से अभी अभी पिटाई खाए हो तो एक लाइक ठोक देना। सबसे पहले नंबर 3, फिर नंबर 2 और आखिर में नंबर 1।